अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बना रही हूँ बुखारा पुलाव। इसके लिए मैंने एक मीडियम चिकन ली है, 2 टमाटर चॉप कर लिए हैं, 2 प्याज स्लाइस कर ली है, आधा कप दही चाहिए होगा, 2 गाजरें इनको मैंने स्टिक्स में काट लिया है, 1 खाने का चम्मच नमक, 1 खाने का चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 खाने का चम्मच धनिया पाउडर, 1 खाने का चम्मच ज़ीरा और 1 खाने का चम्मच साबुत गरम मसाला, थोड़ा सा हरा धनिया और थोड़ी सी हरी मिर्चें चाहिए होंगी, आधा कप किशमिश और आधा कप मैंने लिया है आलू बुखारा। 2.5 कप राइस लिए हैं। सबसे पहले मैंने पॉट में आधा कप ऑयल डाला है और उसमें प्याज को गोल्डन कर लिया है और इसके बाद मैं इसमें शामिल करूँगी साबित गरम मसाला। और जब साबित गरम मसाले से खुशबू आनी शुरू हो जाएगी तो मैं इसमें शामिल कर दूँगी चिकन। और चिकन शामिल करने के बाद इसको थोड़ा सा पकाना है ताकि इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए। और इसके बाद फिर मैं इसमें शामिल करूँगी टमाटरों को और इसके साथ ही पिसी हुई लाल मिर्च और पिसा हुआ धनिया पाउडर और नमक। और इसके साथ ही मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड किया है ताकि जो टमाटर हैं वो थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं। और थोड़ी देर के लिए इसको मैंने ढककर पकने के लिए रख दिया है। टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं और अब मैं इसमें आधा कप दही ऐड कर दूंगी और साथ में इसमें शामिल कर रही हूँ आलू बुखारे। और अच्छा सा मसाला तैयार हो गया है और अब मैं इसमें शामिल कर रही हूँ हरा धनिया और हरी मिर्चें। और अब राइस के हिसाब से मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ और जब पानी बॉईल हो गया है तो मैं इसमें डाल रही हूँ चावल। और इस स्टेज पर नमक ज़रूर चेक कर लें ताकि अगर नमक कम हो तो नमक आप और भी इसमें ऐड कर सकते हैं। इसको ढककर लो फ्लेम पर पकने के लिए रख दिया है। अब थोड़े से ऑयल में मैं गाजरें सौते कर रही हूँ और साथ ही मैंने इसमें थोड़ी सी चीनी ऐड की है। इससे ये होगा कि गाजरें थोड़ी सी ग्लेज़ हो जाएंगी। अब इसमें मैंने डाल दी है किशमिश और बस ये डन हो गई हैं और टॉपिंग के लिए तैयार है। 20 मिनट्स के बाद ढक्कन हटाकर देखें तो पानी बिल्कुल खुश्क हो चुका है और चावल जो हैं वो बिल्कुल बनकर तैयार है। मैं आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। ये देखिए मज़ेदार बुखारा चिकन पुलाव बनकर तैयार है। मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।